क्या आप भी खांसी से परेशान हैं और आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट ढूंढ रहे हैं? तो वीडियो आपके लिए है। आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए डाबर का हनी टच सिरप, जो आयुर्वेदिक सिरप है। इसमें अल्कोहल भी नहीं है। तुलसी, मुलेठी, बपन्ना, बनाशा इसमें है डला हुआ। फास्ट रिलीफ। बात करते हैं इसके किन ग्रेड की। तुलसी है, मुलेठी है, बनप्पा है। फास्ट रिलीफ फार्मूला है, क्लिनिकली प्रोवन है, ऑल नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, हनी बेस्ड सिरप है और नॉन ड्रॉसी फार्मूला, यानी कि इसे लेने के बाद में नींद नहीं आती। बच्चे और अडल्ट दोनों में इसका यूज़ किया जा सकता है। बच्चे में 5 ml 2.5 से लेकर 5 ml 3 टाइम दे सकते हैं। बड़ों में 5 से 10 ml 3 टाइम दिया जा सकता है। थैंक्स अ लॉट।